सोचा था कि सुबह 8:30 बजे उठूंगा, तैयार होके जाऊंगा अपना खूबसूरत सा पीसी लेने, जो आपने टाइटल और थंबनेल में देखा है। मैं बहुत चिट्टा रहा हूँ, लेकिन किस्मत कहती है नहीं, रात को सो 6 बजे, सुबह उठो 3 बजे और सारा दिन अपने आप को कोसो कि क्या कर दिया मैंने, क्या कर दिया इतना लेट उठ के। सीन ये है कि अभी मैं 3 बजे उठा हूँ, अभी बज रहे हैं 4:30, तो मैं आया हूँ उज़ैर की तरफ। उज़ैर के घर के बाहर खड़ा हूँ। हमने 2 पीसी बनवाने हैं, क्योंकि एक मेरा बनेगा और एक उज़ैर का बनेगा। अल्लाह करे कि हमें सारी चीज़ें मिल जाएं, क्योंकि जो प्रोसेसर हमें चाहिए वो मार्केट में शॉर्ट होता है यूजुअली। सो विल हैंड फॉर द थिंग्स, स्टे ट्यून्ड, कीप वाचिंग द व्लॉग, यू लव इट, ट्रस्ट मी, यू लव इट। बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा है, ड्राइवर हूँ मैं इनका। आइए नथिया गली से डायरेक्ट उज़ैर अल्ताफ साहब, अस्सलाम वालेकुम। बंद करो उसको। क्यों मतलब अस्सलाम वालेकुम भाई, ब्लॉग लाइव, अब ब्लॉग लाइव रहेगी पर हमें तो बताया कि वो ना हम तैयार श्यार होके आया करें। ये क्या बात हुई यार, प्यारे लग रहे हो, कौन सा प्यारे लग रहे हैं, आपने आलू लग रहे हैं एकदम से। आपने प्यारे प्यारे कपड़े ले लिए। रुक जाओ, मुझे एक्सपोजर तो ज्यादा करने दो, फिर कहोगे मैं बहुत बुरा आ रहा हूँ। ये लो चिट्टे हो गए भाई, नथिया गली से घूम के आ गए अकेले अकेले। अभी आपके साथ जा रहे हैं हम, क्या कहते हो, चलोगे हमारे साथ? It was at this moment that he knew he fucked up. चलो, मेरी यूनिवर्सिटी नहीं खुल रही फिर जब तक जान है, मैं नहीं लगना खुलनी। क्यों? पता नहीं, वो कह रहे हैं कि पहला सेमेस्टर जाएगा बस। ओके जी, हम पीसी लेने जा रहे हैं। आप ये टाइम लैप्स देखें, बल्कि छोड़े ना। नहीं, मैंने शॉर्ट्स बनाई, आप शॉर्ट्स देखें। वी आर इन मिडवे सेंटर कमर्शियल मार्केट, और हमारे साथ मौजूद हैं अब्दुल सबूर सियाह। अस्सलाम वालेकुम। और आज हम जा रहे हैं बनाने के लिए एक पीसी बना रहे हैं। दो जो कि मुझे नहीं लगता आज भी बनेगा, क्योंकि हम प्लान कर रहे हैं 2 महीने से ही है और अभी तक नहीं बना। हाँ, और फिर उसके बाद एक प्रॉपर पोस्टर बनेगा। वो क्या कहते हैं, अहले जमात की तरफ से आपको नया पीसी गेमिंग कम्युनिटी की तरफ से बहुत बहुत मुबारक हो। तो अभी हम सबूर को लाने का मकसद ये है कि सबूर इज़ फॉर अस वर्ल्ड क्लास वीडियो एडिटर, और हमारे पास इतनी नॉलेज नहीं है कि हम पीसी देख के पहचान लें ओरिजिनल है कि नहीं। तो इस काम में सबूर हमारी मदद करेगा। अल्लाह करे कि सबूर मदद कर दे। महंगी चीज़ें देखने के बाद आपके तासुरात? 3 लाख की तो पक्की है ही। अब मैं समझ नहीं आ रहा, मैं 3 लाख लगा के मैं इतनी मेहनत करूँगा भी या नहीं। जब गेम ही खेलूँगा, फोर्टनाइट में आ जाओ, पबजी में आ जाओ। भाई कार्ड भी अवेलेबल नहीं। मैं दुबई प्लाजा में घूम रहा हूँ और मुझे दोनों छोड़ के मोबाइलों की तरफ चले गए। अब मोबाइल ख़रीद रहे हैं, पीसी लेने आए हैं भाई, पीसी और मोबाइल देखे जा रहे हैं। वो दिखाओ, वो दिखा दिया मैंने, दोबारा दिखाओ। पहले पेट पूजा फिर कम दूजा। अभी हम पीसी को मिस करा दिए, हम कर रहे हैं बर्गर खाएंगे पहले, क्योंकि ये बर्गर ना खाए। यहाँ पे आके आए भी हम इतने दूर से हैं और ये बर्गर ना खाएं। भूख इससे लगी हुई थी, हाँ ये रहा। चिप्स देख के भूख ना लगे। ये पीसी बन रहा है। स्लो मोशन देखो, स्लो मोशन। ये देखे, ये राइजन है और ये 4GB रैम और ये SSD लगी हुई M2। हमने आपको पागल बनाया है, ठीक है? सब्सक्राइब फिर भी करना। और ये हमारी सेटअप हमने नहीं बनवाया क्योंकि कुछ चीज़ें शॉर्ट थी, कुछ नहीं थी। सो वी आर गोइंग होम नाउ। मेरा दिल बहुत टूटा हुआ है, जितना खुश मैं घर से निकला था उतना ही दुआ। अभी मैं घर जा रहा हूँ। इधर आ, जिसकी वजह से सेटअप नहीं लिया। इधर तेरी वजह से, तूने लेट किया तो वो नहीं मिला हमें, क्या नाम है, चीज़ें नहीं मिली। तू टाइम पे आता तो हमें चीज़ें सही मिलती। मैं आपके टाइम पे आया था, ये बात नहीं है। हमने जाना हुंजा एक्चुअली, तो हम कह रहे हैं कि यार हुंजा से वापस आके हम निकालते, क्योंकि अभी भी प्लान बना है हुंजा का हमारा।
मेरा नहीं बना भाई, अगले व्लॉग भाई में मुझे इंशाल्लाह पता आपको नहीं है पीसी नजर आएगा विद RGB लाइट्स। वो ऊपर देख, ऊपर जा रहा है, नीचे कर कैमरा नीचे कर। सो ये जो वीडियो आपने देखी है ये कोई 15 दिन पहले शूट हुई थी और अभी हम हुंजा से भी होके आ चुके हुए हैं और मुझे नहीं पता कि पीसी कब बनना है, क्योंकि मैं और उज़ैर बहुत सुस्त है। पैसों की टेंशन नहीं थी क्योंकि इन्वेस्टमेंट हमने रखी हुई थी, लेकिन ये जो सुस्ती है ना हमारे दिमाग की, ये हमें कहीं का नहीं छोड़ी। पीसी का हैंड स्टार्ट है, अब मेन काम पीसी है। और हाँ, हुंजा के व्लॉग्स आ रहे हैं क्योंकि वो थोड़े बड़े व्लॉग्स हैं, उस पर ज़रा एडिट पे ज़्यादा टाइम लगेगा। सो स्टे ट्यून्ड, वो अच्छे व्लॉग्स हैं, बड़े व्लॉग्स हैं। सो डाल देंगे वो भी यार कुछ 4-5 वीडियोस के बाद। सो अभी आई एम साइनिंग ऑफ, इंशाल्लाह 2 दिन बाद मिलते हैं नई वीडियो में। और कमेंट्स में प्लीज़ उज़ैर को मेंशन करके कहते हैं कि अल्लाह का वास्ता पीसी बनवा ले, तो चल पड़े, सुस्ती छोड़ दे। अल्लाह हाफ़िज़।